बड़ी और अच्छी खबर दें। जनूबी वजीरिस्तान के तालिब इल्म दानियाल महसूद ने 1 मिनट में 78 हेलीकॉप्टर स्पिन करके अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करवा लिया है। रिकॉर्ड के मुताबिक दानियाल महसूद ने 70 स्पिन्स का पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। दानियाल के ट्विटर इरफान महसूद का कहना है कि दानियाल जैसे शागिर्दों की हौसला अफजाई और उन पर तवज्जो देने की जरूरत है। जनूबी वजीरिस्तान के तालिब इल्म दानियाल महसूद ने 1 मिनट में 78 हेलीकॉप्टर स्पिन करके अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करवा लिया है।